सर्दियों में सबसे ज़्यादा हमें ज़ुकाम और खांसी ही परेशान करते हैं। अदरक वाली चाय तो हम लेते ही हैं। आइए आज देखें बहुत ही सरलता से जिंजर कैंडी यानी कि अदरक की गोलियां घर में कैसे बनाएं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है खांसी सर्दी के लिए और सभी इन्हें ले सकते हैं क्योंकि ये बिना चीनी के बनी है। सामग्रियाँ आपको वीडियो के दौरान ही मिल जाएंगी। सबसे पहले हमने यहाँ पे 200 ग्राम अदरक लिया है। हमें इन्हें अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है, जो कि आसान नहीं है क्योंकि अदरक सीधा नहीं होता। इसलिए हमने इन्हें एक बोल पानी में 10 से 15 मिनट भिगो के रखना है ताकि इनमें से सारी गंदगी और मिट्टी निकल के अलग हो जाए। उसके पश्चात इन्हें साफ़ पानी से एक बार धो लें और अच्छी तरह से छील लें। छीलने के बाद अदरक को जितना हो सके हमें छोटा काटना है क्योंकि हमें इन्हें अभी मिक्सर में ब्लेंड करना है। अदरक थोड़ा सख्त होता है, इसके लिए जितना हो सके छोटा काट लें अदरक को और मिक्सर में डालें ताकि हमें पीसने में आसानी हो। हम करीबन 2 टेबलस्पून दूध मिलाएंगे मिक्सर के बोल में और उससे अदरक को बहुत ही अच्छी तरह से यानी कि फाइन पीस लेंगे। हमें बिल्कुल यहाँ पानी का प्रयोग नहीं करना है ये कैंडी बनाने के लिए। ये हमारा अदरक का पेस्ट तैयार है। अब कढ़ाई में 1 बड़ा चम्मच घी पिघलाएंगे और अदरक का पेस्ट डालकर हम अच्छी तरह से उसे भून लेंगे जब तक कि पूरा मिश्रण एक साथ नहीं आता, यानी कि कुछ इस तरह। अगर आप चीनी का प्रयोग कर रहे हो तो हम करीब 1 से 2 मिनट भूनने के बाद चीनी मिला सकते हैं। आंच धीमी से मध्यम रखें। मिश्रण जब तैयार हो जाए इसे अलग कर लें। हम गुड़ का प्रयोग कर रहे हैं इस कैंडी में, तो वही कढ़ाई में साफ़ या ऑर्गेनिक गुड़ का ही प्रयोग करें जिसे हमें छानना ना पड़े, क्योंकि हम पानी का प्रयोग बिल्कुल नहीं करेंगे। मध्यम से धीमी आंच पे गुड़ को पिघलने में करीब 2 से 3 मिनट लगता है। उसके बाद हमने भुनी हुई अदरक का पेस्ट इसमें डाला है और अब हम इसे धीरे से चलाते हुए अच्छी तरह से मिला लेंगे और एक बार फिर हमें मिश्रण को अच्छी तरह से मिलाना है जब तक कि ये एक साथ नहीं आ जाता। ये आप चाहे तो थोड़ा और मिला सकते हैं। गुड़ का सेवन सभी कर सकते हैं, डायबिटिक भी, इसीलिए ये कैंडी गुड़ में बनाना बहुत ही ज़रूरी है। करीब 4 से 5 मिनट लगेंगे आपको ये मिश्रण धीमी आंच पे इसे पकाने में। जैसा ही मिश्रण एक साथ आ जाए गैस बंद करके मिश्रण ठंडा होने दें। हथेलियों पे घी लगा के अब हमें थोड़ा सा जीरे का पाउडर प्लेट में ले लिया है और मिश्रण के हल्का गर्म रहते ही हम थोड़ा थोड़ा उसमें से पीस निकालकर गोलाकार करके जीरे के पाउडर में लपेटते जाएंगे, कुछ इस प्रकार। जीरे का पाउडर यहाँ हमने एक ख़ास वजह से लिया है। हम ये अदरक की कैंडी सर्दी खांसी के लिए बना रहे हैं। जीरे में बहुत सारी एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जिससे सर्दी खांसी भगाने में बहुत ही राहत मिलती है। ये जिंजर कैंडी में ये बहुत ही उपयोगी है। एक बार बन गए एयर टाइट कंटेनर में आप इन्हें बाहर रख के 4 से 5 महीनों तक इनका सेवन कर सकते हैं। आशा करती हूँ आपको ये व्यंजन अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो करें वीडियो को लाइक और
इन्हें अपने दोस्त और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ट्राई करके ज़रूर कमेंट करें कि आपको ये जिंजर कैंडी कैसी लगी। नए दर्शक मेरे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए करें इस वीडियो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल पे टैप। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।